Hey guys, welcome back to my channel. मैं आपका दोस्त रॉइन द रेंज आपके सामने हूँ और आज मैं एक बहुत यूनिक जगह आया हूँ। इस जगह का नाम है वन ट्री हिल और यहाँ बहुत खूबसूरत पेड़ हैं और बहुत सुंदर वाइल्ड लाइफ है और होपफुली हमें आज को देखने को मिलेगा। तो आप प्लीज़ बने रहिए और मेरा चैनल देखते रहिए, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। हम चलते हैं साथ में। तो ये इसका नाम है वन ट्री हिल। ये डैंडोंग रेंज नेशनल पार्क का एक पार्ट है और यहाँ पे ट्रैक्स हैं। मैं ये ट्रैक यूज़ करूँगा आज, इसको बोलते हैं टाइसन्स ट्रैक। तो ये ट्रेल है जो जंगल की तरफ जाती है। ये आप देख सकते हैं काफ़ी स्टीप है, ये नीचे जाती है। और अगर किसी को अगर टॉयलेट जाना है तो ये पास में टॉयलेट भी है। यहाँ पर काफ़ी अच्छा यहाँ पर इंतज़ाम है और यहाँ पर कोई आदमी रेडियो सुन रहा है आराम से। ये छोटा सा एक यहाँ पर हट है, बारिश अगर आए तो हम यहाँ रुक सकते हैं। ये बारबेक्यू करने के लिए जगह भी यहाँ पर है, काफ़ी अच्छा है। और मैंने अपनी कार वहाँ पार्क करी हुई है काफ़ी दूर। तो ये देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे फॉरेस्ट हैं, काफ़ी घने फॉरेस्ट हैं। और मैं आपको टॉयलेट से व्यू दिखाता हूँ। अगर यहाँ से देखेंगे टॉयलेट्स यहाँ पर हैं, काफ़ी कन्वीनियंट है लोगों के लिए। तो हम चलते हैं, मैं आपको जंगल का दिखाता हूँ पार्ट। ये ट्रैक काफ़ी स्टीप है। ये सारा यूकलिप्टस फॉरेस्ट है और इस समय शाम हो रही है तो मुझे मैक्सिमम मेरे पास 45 मिनट्स के आसपास होगा, क्योंकि मैं ज़्यादा चाहूँगा अंदर मैं खो नहीं सकता हूँ, क्योंकि मैं खो गया तो फिर मतलब अंधेरा हो गया तो मैं खो सकता हूँ, इसलिए तो थोड़ा मुझे जल्दी जाना पड़ेगा। तो इस ट्रैक का नाम है टाइसन्स ट्रैक और ये ट्रैक काफ़ी स्टीप है। मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी स्टीप है और मुझे बहुत देखना पड़ रहा है कि मेरे पैर कहीं पत्थर पे ना फंस जाए। और शाम हो रही है, काफ़ी ठंड भी हो रही है, टेम्परेचर लगभग 10 के आसपास होगा। आज संडे है, काफ़ी बिजी एरिया है यहाँ पर। काफ़ी लोग थे वहाँ पर, पिकनिक पॉइंट है वहाँ पर बिल्कुल टॉप पे। लेकिन मैं वहाँ से थोड़ा भीड़ से थोड़ा अलग आया हूँ, क्योंकि जो शांति में आराम से घूमने का मज़ा है वो भीड़ में इतना नहीं है। अब आवाज़ सुन सकते हैं। जो मेरे शूज़ हैं, आप मेरे शूज़ देख सकते हैं यहाँ पर। ये मेरे शूज़ वुलन के शूज़ हैं। ये मैंने 8 साल पहले लिए थे इंडिया से और ये अभी तक चल रहे हैं। और यहाँ के शूज़ भी मैंने ट्राई करे हाइकिंग के लिए, लेकिन जो बात वुलन के शूज़ की है वो किसी की भी नहीं थी। वो अभी तक वुलन के शूज़ बहुत हार्डी हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, परफेक्ट हैं माउंटेन हाइकिंग करने के लिए, फॉरेस्ट हाइकिंग करने के लिए। ये ऊपर भी एक ट्रैक जा रही है, आप इस ट्रैक को देखिए। शायद ऊपर जाऊँ या फिर इस तरफ जाऊँ, मुझे समझ नहीं आ रहा। टाइसन्स ट्रैक मैं शायद इस तरफ जाने की कोशिश करता हूँ, श्योर नहीं हुई भी। तो मैंने फाइनली डिसाइड किया है कि मैं इस तरफ जाऊँगा ऊपर। काफ़ी शांति है वहाँ पिकनिक ग्राउंड के ऊपर। वहाँ काफ़ी भीड़ थी, छोटे बच्चे भी थे वहाँ पर। यहाँ तो काफ़ी शांत है। और वहाँ स्मोक देखिए, मिस्ट देखिए साइड में। तो जंगल में वॉक करने की अपनी अलग ही बात होती है, अलग ही मज़ा आता है। कुछ भी हो सकता है। मैं थोड़ा शांति से पैर रख रहा हूँ अपने। कोई अगर वाइल्ड लाइफ मुझे देखे तो मैं चाहता हूँ कि मैं आपसे देख पाऊँ। लगता है मुझे ऑफ द ट्रैक जाना पड़ेगा इस समय। शायद मैं ऑफ द ट्रैक जाने की कोशिश करता हूँ। आप देखते हैं, होपफुली सारे जानवर
पीछे बुशेस में और पेड़ के पीछे छुपे हुए होंगे और मुझे दिख जाएंगे. So let's go. काफ़ी शांत है यहाँ पर और मुझको लगता है कि यहाँ सिर्फ मैं ही हूँ इस समय और कोई भी नहीं है. मुझे किसी की आवाज़ नहीं आ रही है. शायद मुझे एक डियर की कॉल दिखी थी. और यहाँ पर मुझे एक वॉलबी की पॉटी दिखी है. मैं आपको दिखाता हूँ. तो मुझे यहाँ पर वॉलबी की पॉटी दिखी है, तो यानी यहाँ वॉलबी ज़रूर है. बस शाम का टाइम है तो ये परफेक्ट टाइम होगा देखने के लिए. बस दिख जाए मुझे और आपको सबको दिखा पाऊँ मैं, मुझे बहुत खुशी होगी. ये जंगल की अपनी अलग ही आवाज़ होती है. Hey guys, so hopefully आपको ये वीडियो पसंद आया. और हम हर बार लकी नहीं हो सकते कि हमें वाइल्ड लाइफ दिखे. नेचर वॉक, जंगल में वॉक की बात ही अलग होती है. आदमी को अपनी एडवेंचर स्पिरिट बरकरार रखनी पड़ेगी, तो वो मैं कर रहा हूँ. और मुझे वैसे ही हाइकिंग में बहुत मज़ा आता है, चाहे कुछ दिखे ना दिखे. एक तरह फिट भी रहते हैं. तो अगर आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया तो प्लीज़ आप मेरा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इंडिया में अपनी फैमिली के साथ शेयर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें. तो प्लीज़ टेक केयर, ऑल द बेस्ट फ्रॉम रॉइंग द रेंजर. और हाइकिंग जारी रहेगी. टेक केयर, ऑल द बेस्ट.